गाइस वेलकम टू माय चैनल। तो अभी बज रहे हैं 10 और मेरी क्लास चल रही है ऑनलाइन और पापा ऑफिस जा रहे हैं। तो गाइस अभी कैबिन में बैठ गया हूँ। अभी बाहर धीमी धीमी बारिश हो रही है और मौसम बड़ा ही खूबसूरत हो गया दिल्ली में। आज 28 जुलाई और बुधवार का दिन है। It's like a family tree, part of you and part of me. And if we should separate, don't you know me, I won't wait. बारिश अभी भी लगातार हुई जा रही है और बाहर का मौसम दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, असम अभी हमें पीतमपुरा की जनरली कैब में 4 एम्प्लॉइज़ होते हैं जो साथ में जाते हैं, लेकिन कोविड की वजह से अभी 2 ही एम्प्लॉई हैं। थोड़े रिस्ट्रिक्शंस हैं, गवर्नमेंट की गाइडलाइंस है, उसके हिसाब से। टीवी टावर आपको दिखाई दे रहा होगा। गर्मी से हालत ख़राब थी दिल्ली की, तो आज बारिश हुई है तो काफ़ी राहत मिली है लोगों को। भी आ चुके हैं अभी। मेरे कलीग मेरे डिपार्टमेंट में सेम वो आ चुके हैं अंदर। अभी काफ़ी बारिश थी लेकिन वो छाता लेके भाग के वो आ गए अंदर, और बारिश अभी बहुत तेज है। देखिए बाहर नेताजी सुभाष कॉलेज। हम पंजाबी वा क्रॉस कर रहे हैं। अभी हम क्रॉस कर रहे हैं रजौरी गार्डन। अरे ललित शर्मा जी को मोबाइल पे लगे हुए हैं। चेक करिए ना ट्रैफिक कहाँ तक है। काफ़ी जगह तो अभी हम गूगल मैप में देख लेंगे ट्रैफिक कितना रहेगा। तो आज गाइस हमें लगता है 2 घंटे से ऊपर लगने वाला है गुड़गांव पहुँचने में। रजौरी गार्डन मेट्रो स्टेशन। आज 28 जुलाई और ये है ट्रैफिक का हाल। मौसम तो बहुत बढ़िया हो गया, लेकिन जो ऑफिस जा रहे हैं उनके लिए प्रॉब्लम है। और अभी हमें नारायणा फ्लाईओवर के ऊपर अभी हम पहुंच गए हैं दिल्ली कैंट।
काली काली घटा जल रही, तुम भी आए मुझसे कोई खता हो गई तो इसमें मेरी खता कुछ नहीं है। खूबसूरत है तो रुत जवान है, आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा बेईमान है आज मौसम। आने वाला कोई तूफान है, कोई तूफान है आज मौसम। हम धोला कुआं एंटर कर चुके हैं और ये देखिए धोला कुआं का व्यू बहुत ही बढ़िया। यहाँ बीच में जो यहाँ पे चौक है, यहाँ पे बहुत ही बढ़िया ग्रीनरी है यहाँ पे ये पास। तो अभी आ गए हम धोला कुआं। ये धोला कुआं में बहुत खूबसूरत बना दिया इन्होंने। पूरा फ्लाईओवर से इसको जो है हर तरफ फ्लाईओवर ही बना दिए गए हैं, जिससे ट्रैफिक पे बहुत कंट्रोल हुआ है अभी। लेकिन बहुत पहले यहाँ पे बहुत जाम रहा करता था। वैसे मौसम देखिए क्या फर्स्ट क्लास बना हुआ है। काले घने बादल, पूरी दिल्ली एनसीआर में आज बारिश हो रहा है। और अभी हम एंटर कर रहे हैं महिपालपुर, जो कि एयरपोर्ट के साथ में है। दोस्तों आज मैं आपको दिल्ली और गुड़गांव के बीच में कितना डिस्टेंस है फ्रॉम माई रेजिडेंस टू माई ऑफिस, तो यार तो आज दिखा रहा हूँ। आज तो मैं ऑलमोस्ट, मैंने जैसे पहले बताया, ऑलमोस्ट 45 to 48 किलोमीटर है।